हे गाइस, सच्ची बताना स्टार्टिंग का जो इंट्रो आपने देखा वो आपको कैसे लगा? अब तक तो इंट्रो एंड थंबनेल से तो आपको पता ही चल गया होगा आज का वीडियो का टॉपिक क्या है। फिर भी मैं आपको बताना चाहूंगा, आज हम Ns200 पे इंस्टॉल करेंगे एग्जॉस्ट को। यारो दिल से बताना, आप में से कितनों की ख्वाहिश है Ns200 पे एग्जॉस्ट को इंस्टॉल करना? आप मानो या ना मानो, मैंने यूट्यूब पे बहुत सर्च किया था कि Ns200 के लिए बेस्ट क्वालिटी बेंड पाइप मुझे कहाँ से मिल सकता है, बट मुझे कोई भी रिलायबल वीडियो नहीं मिला जहाँ पर बताया गया हो कि बेस्ट क्वालिटी बेंड पाइप कहाँ से Ns200 के लिए परचेस किया जा सके एंड कैसे इसका फिटमेंट हो सकता है। बट कोई ना गाइज, आप सभी के लिए हाजिर है ये वीडियो। इस वीडियो के जरिए आपको पूरा इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा कि कैसे आप Ns200 पे एग्जॉस्ट को इंस्टॉल कर सकते हो विथ बेंड पाइप एंड कहाँ से आप बेंड पाइप को परचेस कर सकते हो। देखो बॉस, आप तो कोई भी एग्जॉस्ट को इंस्टॉल कर लोगे, बट जो मेन दिक्कत होता है वो होता है बेंड पाइप के रिगार्डिंग। आपको सही क्वालिटी बेंड पाइप चाहिए होता है। बट गाइस, इस वीडियो की स्टार्टिंग में मैं आपको बताना चाहूंगा, दिस इज नॉट पेड वीडियो। इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है GXY ट्रेडिंग कंपनी ने, जो बेसिकली एग्जॉस्ट के ऊपर डील करते हैं। लोअर सीसी से स्टार्ट करके अप टू 900 सीसी तक कोई भी ब्रांड का आपको एग्जॉस्ट मिल जाएगा विद बेंड पाइप, फुल सिस्टम या फिर स्लीप ऑन एग्जॉस्ट। जो एग्जॉस्ट मुझे इंस्टॉल करना था वही एग्जॉस्ट एंड बेंड पाइप GXY ट्रेडिंग कंपनी ने मुझे रिव्यू के लिए भेजा है। सो चलिए टाइम ना गवाते हुए सबसे पहले इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। गाइस, अब सभी के लिए खुशखबरी है, वो ये है कि आप सभी के लिए कूपन कोड का अरेंज किया गया है, जो Pro250। जब भी आप परचेस करें जरूर Pro250 कूपन कोड को अप्लाई कीजिएगा। GXY ट्रेडिंग कंपनी का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो अंडर बिल्ड प्रोसेस है। सो बहुत ही जल्द आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा विद कूपन कोड। फिलहाल अगर आपको ऑर्डर देना है तो आप व्हाट्सएप पे जाकर ऑर्डर दे सकते हो एंड इंस्टा के थ्रू भी ऑर्डर दे सकते हो। वहां पर चैट पे जाके आप ऑर्डर प्लेस कीजिएगा एंड जरूर कूपन कोड को टाइप करके बताइएगा कि Pro250। फिलहाल अगर आपको GXY ट्रेडिंग कंपनी का एग्जॉस्ट कलेक्शन देखना है तो इंस्टा पेज विजिट कीजिएगा। इंस्टा लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां पर आपको हर टाइप का एग्जॉस्ट मिल जाएगा विद साउंड। जो एग्जॉस्ट हम इंस्टॉल करेंगे, अगर उसका कार्बन फाइबर वर्जन आपको चाहिए तो आप इंस्टा पेज विजिट करके देख सकते हो एंड ऑर्डर प्लेस कर सकते हो। इस वीडियो के एंड में आपके लिए एक सरप्राइज रखा गया है, जो बेसिकली एक गिव अवे होगा। सो वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो फिलहाल अभी हम इसको NS पे इंस्टॉल करते हैं, तो चलिए देखते हैं।
सो गाइस अभी देखते हैं इसका साउंड कैसा है, कैसे धमाल मचाता है, तो चलिए देखते हैं। गाइस अभी आते हैं जो कॉन्टेस्ट होने वाला है उसके ऊपर। बेसिकली एक गिव अवे होगा इस बेंड पाइप की, यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो बेंड पाइप है इसका गिव अवे होने वाला है। तो अगर आपको ये जीतना है तो आप इस गिव अवे में पार्टिसिपेट कर सकते हो। सो छोटा सा एक प्रोसेस आपको फॉलो करना होगा। सबसे पहले आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, कोई भी एक रैंडम सा कमेंट कर दीजिएगा एंड वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। एंड उसके बाद डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको GXY ट्रेडिंग कंपनी का यूट्यूब पेज मिलेगा, वहां पर जाकर आपको सब्सक्राइब करना है, बस इतना ही। एंड इसका जो रिजल्ट है वो अनाउंस होगा मेरा इंस्टा हैंडल पे, इंस्टा लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। 1 मंथ के बाद इसका रिजल्ट आपको इंस्टा पे मिल जाएगा। आशा करते हैं वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब करना भूलना। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो पे। टिल देन बाय बाय, टेक केयर।